हेलो स्टूडेंट, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल संस्कार ऑनलाइन स्टडी में। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। तो चलते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं। टुडेज टॉपिक साउंड ऑफ वॉवेल्स आई। साउंड ऑफ वॉवेल्स आई। आई का फोनिक क्या होगा बच्चों? ई। आई का फोनिक होगा ई। आई एन इन, आई टी ईट, आई जी इग, आई पी इप। आज हम इन, ईट, इग, इफ वर्ड से वर्ड फ्रेम करना सीखेंगे। क्या सीखेंगे हम? इन वर्ड से, इट वर्ड से, इग वर्ड से और इफ वर्ड से वर्ड फ्रेम करेंगे आज हम। फर्स्ट वर्ड है हमारा बी। बी, ब। बी का साउंड क्या होगा बच्चों? बी, ब। बी, ब, ब। बी, ई, न, बिन। बी, ब, इन, बिन। टी, ट, इन, टिन। डब्ल्यू, व, इन, विन। एस, स, इन, सिन। पी, प, इन, पिन। एक बार हम फिर से रीड करते हैं। बिन, टिन, विन, सिन, पिन। हमारा नेक्स्ट वर्ड है इट वर्ड। इट वर्ड से हम वर्ड फ्रेम करते हैं। एस, स, एस, स, इट, सिट। पी, प, इट, पिट। एच, ह, इट, हिट। एफ, फ, इट, फिट। बी, ब, इट, बिट। सिट, पिट, हिट, फिट, बिट। नेक्स्ट वर्ड ई जी एग। ई जी इग वर्ड। वर्ड फ्रेम करते हैं। बी, ब, इग, बिग। एफ, फ, इग, फिग। डी, ड, इग, डिग। जे, ज, इग, जिग। डब्ल्यू, व, इग, विग। Repeat with me. Big, fig, dig, jig, wig. Next word if word. E-I-P, if. I-E, P, P, if. if word देखते हैं हम। Z, Z, ip, zip. S, S, ip, sip. H, H, ip, hip. D, D, ip, dip. P, P, ip, pip. Zip, sip, hip, dip, pip। हमने यहाँ पर वर्ड फ्रेम किया। अब हम एक्सरसाइज देखते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन दिया है, फिल इन द ब्लैंक्स। यहाँ पर कुछ वर्ड दिए हुए हैं, हमें उसमें आई साउंड वर्ड राइट करना है। एन, आई, बी, निप। टी, I, N, tin. L, I, P, lip. H, I, T, hit. P, I, N, pin. S, I, P, sip. S, I, T, sit.
B bib. Repeat with me. Nib. Tin. Lip. Hit. Pin. Sip. Sit.